मिथ बस्टिंग में आपका फिर से स्वागत है। इस कड़ी में हम एक और प्रचलित मान्यता का परीक्षण करने जा रहे हैं। आज हमारी तीसरी मान्यता है, बिजली कभी भी एक ही स्थान पर 2 बार नहीं गिरती। यह एक आम धारणा है जो बताती है कि बिजली कभी भी एक ही जगह पर 2 बार नहीं गिरती है। लेकिन क्या यह सच है? परिणाम बताते हैं कि बिजली एक ही स्थान पर कई बार टकरा सकती है और पड़ती है। बिजली ऊंची वस्तुओं की ओर आकर्षित होती है और यदि परिस्थितियां सही हों तो बार बार प्रहार कर सकती हैं। तो यह मान्यता झूठ है। अधिक मिथ बस्टिंग के लिए हमें लाइक और सब्सक्राइब करें। देखने के लिए धन्यवाद।